मगर जिनके पास वसाइल हैं, ख़ुसूसन गोट फार्मर, वो अपने जानवर बगैर चराई के ही पालते हैं। मेरी ज़ाती राय के मुताबिक शहरों के अलावा उन इलाकों में अब भी जानवर बगैर चराई के पाले जा सकते हैं जहाँ काबिल काश ज़मीन बहुत कम रह गई है। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आइंदा वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।